सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में आपको रूबिक्स क्यूब में सुपर फ्लिप पैटर्न बनाना सिखाऊंगा। अगर आपको नहीं पता सुपर फ्लिप पैटर्न कौन सा होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। इस पैटर्न में जो एच पीस होते हैं वो घूमे हुए होते हैं, कहीं से भी देख लो, इसमें भी घूमा हुआ है, इसमें भी। सो चलिए मैं आपको बनाना सिखाता हूँ। पहले मैं इसे सोल्व कर लेता हूँ। तो गाइस ये सोल्व हो चुका है। अब मैं आपको बनाना सिखाता हूँ सुपर फ्लिप पैटर्न। आपको 4 बार ये करना है, फिर अपने क्यूब को घुमा के नीचे की साइड से फिर से यही करना है 4 बार। और ये होने के बाद आपको फिर से क्यूब को घुमा के नीचे की साइड से यही करना है। सो गाइस आप देख सकते हो सुपर फ्लिप पैटर्न बन चुका है। देखो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर करें।